वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सा कोरमा, जो कि हमारे घर में बहुत शौक से खाया जाता है और आई होप आप सबके घर में भी ये बहुत शौक से खाया जाता होगा। सो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो सामान ले लिया है, मैंने यहाँ पर ले लिया है चिकन क्योड़ा ले लिया है, जिसको डालने के बाद आपकी कोरमे की खुशबू में और भी ज़्यादा मज़ेदार लगने लगेगा कोरमा, क्योंकि उसकी खुशबू बेहतरीन हो जाएगी। और यहाँ पर मैंने ले लिया है 5 to 6 टेबल स्पून कोरमा मसाला, हस्बे जायका नमक और 2 इलायची। और यहाँ पर मैंने ले लिया है 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और योगर्ट ले लिया है मैंने 1 पाव। और यहाँ पर मैंने 2 से 3 अदद प्याज ले लिए हैं इस तरह कटे हुए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम स्टार्ट करते हैं बहुत ही मज़ेदार सा कोरमा बनाना। और इस रेसिपी को देखने के बाद आपके घर में इस रेसिपी और भी ज़्यादा पसंद किया जाएगा। मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यहाँ पे कढ़ाई को गर्म कर लिया था, जिसके अंदर हम ऑयल ऐड करेंगे। जितना आपको नीड है आप उतना ऐड कर दें। और यहाँ पर हमारा ऑयल गर्म हो रहा है, इसके अंदर हम सारे प्याज ऐड कर देंगे जो मैंने आपको दिखाए थे कट चॉप हुए और इसको फ्राई होने के लिए छोड़ देंगे। और आप प्याज को बहुत प्यारा से जो है गोल्डन से करके निकाल लीजिएगा। और अभी मेरे प्याज जो हैं गोल्डन हो रहे हैं, देखेंगे मेरे हमने जो प्याज में डाले थे ये गोल्डन हो चुके हैं। तो हम इसको अब निकाल लेंगे। ये लो फ्लेम पर आपने इसको करना है, हाई फ्लेम पर करेंगे तो इससे प्याज जलने का खतरा होता है, तो आप इसको लो फ्लेम पे फ्राई कीजिए। और अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। हमारे प्याज गोल्डन फ्राई हो चुके हैं और अब हम 2 मिनट इसको रखने के बाद, ठंडे करने के बाद इसको चूरा कर लेंगे इसका। देखिए कि हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर जो है लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। आप वो वाला ही ऑयल यूज़ कर लें जिसके अंदर आपने अनियन को फ्राई किया था। और यहाँ पर हमने लहसुन को 2 मिनट तक पकाया था। अब हम इसके अंदर चिकन ऐड कर देंगे। और ये हमने चिकन ऐड कर दिया और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर तमाम मसाले ऐड कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर योगर्ट ऐड कर देंगे। और यहाँ पर जो हमने जिस प्याज का चूरा किया था उसके अंदर वो ऐड कर देंगे और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर हाफ कप पानी ऐड करेंगे और इसको जब तक पकने देखेंगे जब तक चिकन न गल जाए। कोरमे की बनाई हो चुकी है। अब हमारा कोरमा रेडी हो चुका है। अब हम इसके अंदर रियो क्योड़ा ऐड कर देंगे और इसको ढक देंगे। देखिए कि हमारा बहुत ही मज़ेदार सा कोरमा रेडी हो चुका है। सो आई होप आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो बेल आइकॉन के बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। और इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।